कोई बात नहीं हुई ते नाले ओंदे तो बाद मेरा ना ओंदे तो छोटा पुत्र फौत हो गया, एक्सीडेंट होया। अच्छा। ओंदे सिर नूं सट लग गई ते फौत हो गया। ओह भी नहीं असीं उहनूं दस्सिया, हुण किसे ने दस दित्ता भी इस तरह फौत हो गया वीर। बड़े जी साढ़े फौत होए, किसी ने नहीं दस्सिया भी। ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆ ਜਾਣ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਆਵੇਗਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸੀਸਾਂ ਹੀ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ। फिलहाल हमारा रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपका मेज़बान ज़िशा नलवानी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं रियल पाकिस्तान। नाज़रीन, मेरे साथ एक माँ जी मौजूद है जिनका तअल्लुक लाहौर से है और इनका एक बेटा 17 साल पहले रोज़ी रोटी कमाने के लिए चाइना जाता है और वहाँ पर पता नहीं ऐसा क्या होता है कि वो चाइना की जेल की सलाखों के पीछे उनको जो है रखा जाता है और 17 साल से जो है एक माँ जो है अपने बेटे के इंतज़ार के लिए पल पल मर रही है लेकिन वो बेटा वापस नहीं आ रहा है। माँ जी अपने बेटे की तस्वीर अपने हाथ में ले के बैठी है, इनसे बात करते हैं कि ये माजरा हुआ कैसे और ये कब का वाकया, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। माँ जी ये बताएं कि आपका बेटा जब गया था उस वक्त उसकी उम्र कितनी थी? 25 साल उम्र थी। हाँ जी। अच्छा, यहाँ से करने क्या गया था? ਪੈਂਟਾਂ ਸ਼ਰਟਾਂ ਲੈ ਕੇ ਪੁੱਤਰ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ। ਰਾਏ ਬੇਣ ਦਾ ਕੋਈ ਹੈਗਾ ਸੀ ਫੈਕਟਰੀ, ਉੱਥੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਇਹ ਬਤਾਈਏ ਕਿ ਆਪਕੋ ਕਬ ਪਤਾ ਚਲਾ ਕਿ ਆਪਕਾ ਬੇਟਾ ਜੇਲ ਕਿਸ ਸਲਾਖੋਂ ਕੇ ਪੀਛੇ ਹੈ? 2 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਸੀ। 2 ਸਾਲ ਮੈਂ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ? ਨਾ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਪੁੱਤਰ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ। ਅੱਛਾ। ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਸੱਟ ਲੱਗ ਗਈ ਅਤੇ ਉਹ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀਰ। ਬੜੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਫੌਤ ਹੋਏ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ। ਅੱਛਾ। ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਜੀ ਇਹ ਬਤਾਏ ਕਿ ਆਪਕਾ ਬੇਟਾ ਕਿਉਂ ਜੇਲ੍ਹ ਮੇ ਹੈ, ਆਖਿਰ ਕੁਛ ਪਤਾ ਚਲਾ? ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰ ਚੱਲਿਆ। ਅੱਛਾ। ਅਬ ਆਪਕੀ ਬਾਤ ਹੋਤੀ ਹੈ ਉਸਕੇ ਸਾਥ? ਹਾਂ, ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀ। ਅੱਛਾ। ਅਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਅੰਮੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਇੱਥੇ ਰਿਕਾਰਡ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਕੁਛ ਵੀ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਦੱਸੋ। ਆਪਣੀ ਹਕੂਮਤੀ ਜੋ ਉਮੀਦਵਾਰ ਹੈ ਔਰ ਅਰਾਕੀਨ ਅਸੈਂਬਲੀ ਹੈ, ਉਨਸੇ ਵੀ ਕੋਈ ਬਾਤ ਕੀ ਹੈ? ਬਥੇਰਾ ਫਿਰੇ ਹੈ ਸੋਹਣੇ। ਅੱਛਾ। ਸਾਰੇ ਅਦਾਰਿਆਂ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਆਪ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਮੇਰੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਦੋਵੇਂ ਹੈ, ਇੱਕ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਹੁਣ ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਆਈ ਹਾਂ ਮੈਂ, ਇੱਕ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਛੋਟੀ, ਇੱਕ ਮਨੀਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹਦਾ ਬਾਬਾ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਨਾਲ ਸਾਡੇ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਵਾਹ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆ ਗਏ ਜੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਵੀ। ਅੱਛਾ ਮਾਂ ਜੀ, ਜੋ ਅਰਾਕੀਨ ਅਸੈਂਬਲੀ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਵਜ਼ੀਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਏ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ? ਇਹੋ ਮੁਤਾਲਬਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆ ਜਾਣ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਆਵੇਗਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸੀਸਾਂ ਹੀ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ। ਸੇਵਾ ਖਾਂਗੇ ਅੱਲਾਹ, ਉਹਦਾ ਭਲਾ ਹੋਵੇ। ਕੀ ਆਖਣਾ ਜੀ? ਬਿਲਕੁਲ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਜੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸੁਣੀ ਉਸ ਵਕਤ, ਇਹ ਬਾਤ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਔਰ ਕਾਫੀ ਅਜ਼ੀਅਤ ਕਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਕਾਫੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਕਾ ਵੀ ਸਾਹਮਣਾ ਹੈ। ਜ਼ਾਹਰੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਹਸੀਨ ਬੇਟਾ ਜੋ ਹੈ ਵੋ 17 ਸਾਲ ਸੇ ਜੋ ਹੈ ਇਨਸੇ ਦੂਰ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਵਕਤ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਉਹਨਾਂ ਬਰਾਦਰ ਲਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਉਨਸੇ ਵੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਇਹ ਬਤਾਈਏਗਾ ਕਿ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਹੁਆ ਕਬ ਔਰ ਇਹ ਕਬ ਗਿਆ ਥਾ, ਆਪ ਜ਼ਰਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਤਫਸੀਲ ਦੇ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿਰ ਰਹੀਮ। ये 2007 में यहाँ से जो है ना कोई कॉटन में फैक्ट्री थी, उसका एक जो है ना वर्कर था, तो उन्हीं के थ्रू इससे पहले भी एक दो मरतबा ये जा चुका है। उनकी एक शिमेंट लेके जाता था, तो 2007 में ये यहाँ से गया था जो है ना उनकी शिमेंट लेके, लेकिन उसके बाद उससे किसी किस्म का कोई कॉन्टेक्ट नहीं रहा। 2-2.5 साल बाद जो है ना उसने रब्ता किया कि, और एक लेटर लिखा, एक कॉल की कि जी मैं यहाँ चाइना की जेल में कैद हूँ। उसके बाद हमने 2009 से जो है ना मैंने इस केस पे काम करना शुरू किया। मैंने जो है ना इनके साथ मिल के मुख्तलिफ़ इदारों में हम जाते रहे, GOR1 में हमजा शहबाज़ साहब से मिले, शहबाज़ शरीफ साहब से मिले,
जी और बन जाते रहे, वजारत खारजा में, वजारत दाखला में, हर जगह हम जाते रहे हैं। हमने मेरे ख्याल से कोई इदारा नहीं छोड़ा जिसे हमने एप्लीकेशन ना दी हो, या उनसे मिलने ना गए हों, या उनने फ़ोन पे बात ना की हो। 2014 में हमारे साथ मजीद जो कैदी वहाँ पे चाइना में मौजूद थे, उनका जो है ना, उनकी फैमिली से भी हमारा रابطہ हुआ। उसके बाद जो है ना, हमने इस पर एक प्रॉपर तरीके से काम करना शुरू किया, हमने इस पर प्रोटेस्ट किए बहुत सारे। अच्छा, कहा जा रहा है कि इसके अलावा, शब्बीर के अलावा भी बहुत सारे पाकिस्तानी हैं जो चाइना की जेल में इस वक्त पाबंद सलासल हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। हमारे मुताबिक 595 के करीब जो है ना, अराउंड अबाउट 595 अराउंड अबाउट जो कैदी हैं, पाकिस्तानी कैदी हैं वहाँ पर। लेकिन जबकि इसके बरक्स हम वजारत दाखिला कम बता रही है हमें, लेकिन हमारे मुताबिक जो है वो 595 के करीब कैदी हैं। अच्छा, जब आपने शहबाज़ शरीफ साहब के पास गए और हमजा शहबाज़ साहब के पास गए, तो उन्होंने क्या रिस्पांस दिया? जी ठीक है, हम करते हैं इस पर कुछ काम करते हैं, हम कोशिश करते हैं, आप अच्छी जगह आए हो, हमारे पास आए हो, हम इस पर जो है ना काम करके हम उन्हें वापस लाने की कोशिश करते हैं। लेकिन इसके बाद हमने पाकिस्तान के काफ़ी सारे इदारों को जो है ना, वो एप्लीकेशन लिखते थे 450 बंदे की तरफ से, उनकी फैमिलीज में, उनकी फैमिली मेंबर जो हैं वो जो अफोर्ड कर सकते थे वो खुद करते थे, जो नहीं कर सकते थे वो हम आपस में जो वैसे हैसियत थे वो आपस में हम जो है ना, वो डिवाइड करके हम उनकी तरफ से एप्लीकेशन लिखते रहे। 2018 में मार्च 2018 में कैबिनेट में ये बिल पास हुआ, नून लीग की गवर्नमेंट थी। उसके बाद चीफ जस्टिस साहब ने इस पर, साकिब निसार साहब ने इस पर एक्शन लिया। उनके ये रिमार्क्स हैं कि मुझे इस वक्त सबसे ज़्यादा शिकायत वो चीन के हवाले से मिल रही हैं, मुझे बताया जाए वजारत दाखला कहाँ है, कितने अरसे में पाकिस्तानी कैदी वापस लाए जाएंगे। 2018 में पीटीआई की जब गवर्नमेंट आई, पहला वफ्द गया चाइना में, 17% जो है वो मिनिस्ट्री के जो है वो गए, पाकिस्तानी चाइना में गए। उसमें जो सेकेंड पॉइंट था वो यही था कि जो पाकिस्तानी सेंटेंस प्रिजनर्स हैं उन्हें वापस पाकिस्तान लाया जाएगा, जिनकी सज़ाएं मुकम्मल हैं उन्हें रिलीज़ किया जाएगा, और जिनकी नामुकम्मल हैं वो पाकिस्तान ट्रांसफ़र करके मुकम्मल की जाएंगी। लेकिन उसके बाद नवंबर 2018 में ट्रीटी साइन हुआ पाकिस्तान और चाइना का। अक्टूबर 2020 में इस पर नाफिज़ुल अमल का भी ऑर्डर आ गया। आज 2022 का अगस्त ख़त्म हो रहा है, इस पर किसी किस्म की कोई जो है ना, ज़रा बराबर भी पेशरफ्त नहीं हुई। इस सिलसिले में हम जब वजारत खारजा को कॉल करते हैं, वो कहते हैं कि जी हमने अपना काम मुकम्मल कर दिया है, अब आप जो है वो वजारत दाखला से राबता करें। वजारत दाखला में जब हम कॉल करते हैं, वो हमसे कहते हैं कि जी हमने अपनी तरफ से पेपर मुकम्मल करके वजारत जो है ना, वो चाइना की तरफ भेज दिए हैं, अब चाइना वालों पर डिपेंड करता है। जब हम चाइना अम्बेसी में कॉल करते हैं या उधर इस मामले में पूछते हैं, तो वो कहते हैं जी हमने अपने जो है ना, वो कागजात मुकम्मल करके वो पाकिस्तान भेज दिए हैं, लेकिन कागजात कहाँ हैं ये आज तक हमें भी नहीं पता चल रहा। अच्छा, ये बताइएगा कि उनसे बात कब होती है, और बातों में क्या वो क्या बता रहा है और आप क्या बताते हैं उसको? हम जब उसकी कॉल आती है एक माह में एक मरतबा, वो भी वहाँ पर डिपेंड करता है, वो काम करता है, वो उस पर डिपेंड करता है वो कितना अच्छा काम कर रहा है, उस पर जो है ना उसकी बात करवाई जाएगी। वो एक मिनट से 10 मिनट के दरमियान दुरानिया होगा, जितना अच्छा काम करेगा उतना ज़्यादा टाइम उसे मिल जाएगा। 10 मिनट तक मैक्सिमम लिमिट वो 10 मिनट की है। उसके बाद उसमें वो किसी किस्म की हमारे साथ कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं कर सकता, क्योंकि वो वहाँ पर रिकॉर्ड होती हैं सारी बातें, उसे फ़िल्टर की जाती हैं। इवन हमने यहाँ से मेल्स की थी, उसने जो है ना कॉल में कहा था कि जी मुझे फैमिली की तस्वीरें भेज दें, तो हमने उसे ईमेल भेजी, लेकिन वो आज तक उसे नहीं मिली। लेटर लिखे हमने, जो भी लेटर में अगर कोई तस्वीर भेजी है, कुछ सामान भेजा है, वो भी आज तक उसे नहीं मिला वहाँ पे। 17 साल में आज तक उसे इस किस्म की कोई भी चीज़ जो है ना, वो नहीं पहुँचाई गई वहाँ पर। जी बिल्कुल, आप इस वक्त एक उम्मीद लगा के बैठे हैं अपने इदारों से, अपनी हुकूमत से, कि वो जो है जितने भी कैदी हैं उनको वापस लेके आएंगे। क्या पैगाम देना चाहते हैं अपनी हुकूमत को, और क्या मुतालबा करना चाहते हैं? मैं गवर्नमेंट से अपनी यही अपील करूंगा कि देखें, आप सबको जो है ना, वो वोट के ज़ोर पे हम लेके आते हैं, इसलिए कि आप आवाम की खिदमत करें,
आवाम के लिए अपना जो है ना वो टाइम सर्व करें, क्योंकि आवाम आपको लेके आ रही है। लेकिन अगर आवाम ऐसे रुलेगी तो मेरे ख्याल से आपका आपकी तो कोई ज़रूरत ही नहीं है। मैं फिर देख 2018 से 2022 के दरमियान चार साढ़े चार साल का अरसा गुजर गया है, आपने मुआहदा साइन कर दिया है, लेकिन उस पर अमल क्यों नहीं कर रहे? ऐसी फैमिलीज़ हैं जो दो वक्त का खाना जिन्हें नसीब नहीं हो रहा, और वो उनकी हालत ये है कि वो अपने बच्चों के लिए तड़प रही हैं, बुरी तरह तड़प रही हैं। और हमारे साथ जब मिलते हैं या हम उनसे मिलते हैं तो आप यकीन करें हमसे बर्दाश्त नहीं होता, देखा नहीं जाता हमसे कि यार ये किस हालत में वक्त गुजार रही हैं। गवर्नमेंट से बस इतनी अपील ही है कि जो मुआहदा आपने साइन किया है उस पर फौरन अमल किया जाए, ताकि जितने पाकिस्तानी कैदी, बेशतर कैदी जो हैं वो अपनी सज़ाएँ भी मुकम्मल कर चुके हैं वहाँ पर, कम से कम जो है वो होगी तो वो 10 साल से अबव ही होगा जो भी कैदी होगा। नए जो कैदी होंगे उनका नहीं, लेकिन जो पुराने जितने भी कैदी हैं वो सब 10 साल से ज़्यादा सज़ा काट चुके हैं अपनी। जी बिल्कुल नासिन, आपने माजी गुफ्तगू सुनी और भाईजान की गुफ्तगू सुनी। माजी जो है इस वक्त अपने हाथ में जो है अपने बेटे की तस्वीर लेकर बैठी है और इनकी आँखें जो हैं वो नम है, 17 साल से अपने बेटे की जो है इंतज़ार में, ये यकीनन इंतज़ार में बैठी हैं। इनका कहना है कि हम गुजारिश करते हैं अपनी हुकूमत से कि खुदारा हम पे रहम करें और हमारे बेटे को जो है वापस लाया जाए। इसी के साथ अपने मेज़बान ज़ीशान अलवानी को रियल पाकिस्तान से इजाज़त दीजिए। अल्लाह के पास।